हेलो यूट्यूब फैमिली, सभी को राधे राधे फ्रेंड। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक, जैसे हम लोग लाइव स्टार्ट कर रहे हैं, लाइव स्टार्ट करते हैं तो आवाज़ म्यूट हो जा रहा है, उसके बारे में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा फ्रेंड, और अच्छा लगे तो लाइक से शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, चलिए मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं। तो जैसे हम लोग लाइव आ रहे हैं तो म्यूट हो जा रहा हो तो कैसे हम वापस आवाज़ ला सकते हैं लाइव में, उसके बारे में बता रहे हैं। तो सबसे पहले जैसे हम लोग लाइव ऑन करते हैं वैसे कीजिए। तो देखिए, यूट्यूब में जाएंगे, यूट्यूब पे आ गए फ्रेंड। उसके बाद हम लोग जैसे लाइव ऑन करते हैं, देखिए ऐसे लाइव ऑन करते हैं। जैसे थंबनेल उमेल लगाते हैं फ्रेंड, जैसे थंबनेल भी लगा सकते हैं, कुछ भी अपना फ़ोटो लगा लीजिए थोड़ा। हाँ देखिए, हम अपना फ़ोटो लगा रहे हैं, थंबनेल में लग गया। कुछ भी टाइटल लिख दीजिए आप लोग जो लिखना है। राधे राधे, इसके बाद हो गया। फिर हम लोग और कुछ मतलब लिखना रहता है, डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख सकते हैं। यहाँ से हम लोग लाइव ऑन कर देंगे। देखिए, तो मेरा लाइव ऑन हो गया। तो हम अभी जैसे लाइव ऑन हो गया, तो जैसे हम यहाँ म्यूट करते हैं, जैसे हम म्यूट कर दिए ऐसे। फिर इसके बाद ऑन करते हैं तो आवाज़ नहीं हम लोग को आ पाता है, नहीं जाता है आवाज़। तो जैसे लाइव ऑन है, म्यूट कर दिए तो फिर आवाज़ नहीं जाएगा। तो ये कैसे ठीक करेंगे वो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड। आप लोग कुछ भी नहीं करना रहता है, एकदम बहुत आसान है। उसके बाद देखिए नीचे 3 बटन होगा, ये है, नहीं दिख रहा है, मतलब ये होम का रहता है, बैक ये एथी का रहता है इधर। तो हमको बैक नहीं जाना है, ये है ना, यहाँ से होम वाला बटन है, ये वाला दिख रहा है। इस पे टच कर दीजिएगा, इस पे, तो ये हट गया। फिर इधर आइएगा ऐसे, ये वाला में जो तो यूट्यूब था ऐसे आता है ना, तो पूरा भी ख़त्म कर सकते हैं ऐसे। इसके बाद फिर हम लोग अपना लाइव में जाएंगे, ऐसे करेंगे जैसे लाइव ऑन किए थे। फिर यहाँ पे प्लस पे रहता है, वहाँ पे जाना है, देखिए। तो फिर यहाँ से इंड, यहाँ रिज्यूम लिखा हुआ है, तो हम लोग फिर यहाँ रिज्यूम कर देंगे। तो देखिए मेरा फिर से लाइव ऑन हो गया फ्रेंड। अब वॉइस आने लगेगी, आवाज़ आने लगेगी। तो ऐसे जब आपका आवाज़ म्यूट हो जाता है, लाइव जब हम लोग ऑन किए तो कुछ कारण म्यूट करना पड़ता है, तो फिर म्यूट हो जाता है, नहीं ऑन होता, आवाज़ वॉइस नहीं आता है। तो आप ऐसे कीजिएगा तो वॉइस आने लगेगी। बस यही था फ्रेंड। तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में फ्रेंड। कैसा लगा वीडियो, अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड। तो ठीक है।